राजस्थान के कोटा शहर में बहती हुई चंबल रिवर पर बना कोटा बराज सिर्फ एक बांध नहीं, बल्कि इस शहर की जीवन रेखा है। इसका निर्माण साल 1960 के दशक में किया गया था। शाम के समय यहाँ का नज़ारा बेहद खूबसूरत हो जाता है। बहता हुआ पानी, ठंडी हवा और आसमान के रंग इसे एक परफेक्ट व्लॉगिंग स्पॉट बनाते हैं। मॉनसून के दौरान जब बैराज के गेट खोले जाते हैं, तब पानी का तेज बहाव एक अद्भुत दृश्य बनाता है, जिसे देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। अगर आप कोटा आएं, तो इस जगह को देखना बिल्कुल न भूलें, क्योंकि यहाँ सिर्फ पानी नहीं, बल्कि शहर की धड़कन बहती है। ऐसी और भी ट्रैवलिंग वीडियोस के लिए फॉलो करें